Hello everyone, I am Anuja and I welcome you all to Mankavith Law Academy. So in this video, I'll talk about one of the very important section of the Indian Contract Act, which is your section 4, which deals with communication. Now, communication is a very big topic. I'll not deal with each and every aspect of communication here because then the video will be too long. I'll talk only about the concept of communication, कि आपको communication होता क्या है वो समझ में आ जाए. If you want a detailed explanation of this section or any other section related to the Indian Contract Act or the whole Contract Act, then you will have to enroll for our courses. You can find the details in the description box. Also, I would like to tell you that we have started our new batch for the LLM entrance course and the registration has started. The class will start somewhere around October 10. This is a tentative date for the new batch. But if you want, you can enroll for the batch and you can find all the details related to our LLM courses in the description box. So let's start with the topic communication today. Before starting with section 4, actually, I would like to tell you that section 2A, जिसमें कि offer define होता है, so there in that section also, there is a word signify which is mentioned there. Now, signify का मतलब होता है communicate करना. That means section 2A means that the proposal which you are giving, that the proposal has to be signified, the proposal has to be communicated. Again, if you come to section 2B bhi yahi kehta hai ki aapka jo acceptance hai, that should be signified. You will find this word signify both in section 2A and section 2B. Here the word signify means to communicate. So it means that your proposal has to be communicated and at the same time your acceptance also has to be communicated. So contract ke liye aapko proposal bhi communicate karna hoga, acceptance bhi communicate karna hoga. Now proposal ka communication kab khatam hota hai, acceptance ka communication kab khatam hota hai, that is what is provided under section 4. So we will start with section 4 and we will take a example. Now see, here in this case there is this person A, okay, and he wants to sell his car. Now one more thing which I would like to tell you, that section 4 only talks about contract by post. Section 4 जो है वो जब आप contract करते हो post के through, letter के through, उसकी ही बात करता है. Because आप जो contract करते हो phone के through या email के through या phone के through, जिसको हम instantaneous mode बोलते हैं, that is not covered under section 4. So the reason is that जब Indian Contract Act बना था, you know 1872 का act है, इतना पहले का act है, उस वक्त हम जब contract करते थे तो everyone used to use the mode of letter only. उस वक्त letter से ही contract होता था. तो इसलिए इंस्टेंटेनियस मोड के बारे में कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में कहीं भी कोई मेंशन नहीं है. सो जस्ट रिमेंबर दैट सेक्शन 4 टॉक्स अबाउट कॉन्ट्रैक्ट बाय पोस्ट एंड इट टेल्स यू द रूल्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट बाय पोस्ट. व्हेन यू मेक अ कॉन्ट्रैक्ट बाय इंस्टेंटेनियस मोड व्हिच इज योर ईमेल, टेलीफोन एंड अदर मोड्स, दैट इज नॉट कवर्ड अंडर सेक्शन 4. इन द सेंस the Indian Contract Act does not talk about the rules, what will be the rules when you contract through instantaneous mode. I hope this is clear and now we'll see what is section 4. Assuming A sends a letter to B stating, will you buy my car for rupees 1 lakh? A 1 September ko B ko letter bhejta hai ki kya tum mera car kharidoge 1 lakh rupay mein. यहाँ पे बी को ये लेटर मिलता है 4 तारीख को. 1 तारीख को उसने पोस्ट किया और हम मान के चल रहे हैं कि 4 तारीख को बी को ये लेटर मिला जिसमें कि ए ने ऑफ़र दिया है. नाउ द कम्युनिकेशन ऑफ प्रपोजल, द कम्युनिकेशन ऑफ प्रपोजल विल बी कंप्लीटेड ऑन दिस डे 4th. जैसे ही बी को लेटर मिलेगा, बी के नॉलेज में ये बात आएगी कि ए ने उसको कुछ ऑफर दिया है, एट दैट टाइम कम्युनिकेशन ऑफ प्रपोजल विल बी कंप्लीटेड. कम्युनिकेशन ऑफ प्रपोजल विल बी कंप्लीटेड. नाउ ये आपका लिखा है सेक्शन 4 के फर्स्ट लाइन में. इफ़ यू रीड द फर्स्ट लाइन ऑफ सेक्शन 4, इट सेज द कम्युनिकेशन ऑफ अ प्रपोजल इज कम्प्लीट व्हेन इट कम्स टू द नॉलेज ऑफ द पर्सन टू हुम इट इज़ मेड. प्रपोजल का कम्युनिकेशन उस वक्त ख़त्म हो जाता है जब आपने जिसको ऑफर दिया है उसके नॉलेज में वो ऑफर आ जाती है. सिंपल यही मतलब है फर्स्ट लाइन का, कि जब
बी को उसके नॉलेज में ये ऑफर आ जाएगी, जब बी को ये लेटर मिल जाएगा तो कम्युनिकेशन ऑफ प्रपोजल यहाँ पे खत्म हो गया। दिस इज़ द मीनिंग ऑफ योर फर्स्ट लाइन विच इज़ वेरी सिंपल, नॉट वेरी कॉम्प्लिकेटेड। द डिफिकल्टी जो हमें आती है दैट इज़ इन दी सेकेंड पैराग्राफ, एंड नाउ वी विल सी कि कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस कब खत्म होती है। नाउ taking ahead this example, so he got the, he received the letter on 4th, okay. Now इसने ये offer, उसने थोड़ा सोचा कि मुझे लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। दो दिन में इसने सोचा कि consider किया इस offer को, whether I should go for this offer or I should not go for this offer, and then he finally decided कि okay I will take the car of A. Now on 6th September he post his acceptance, his post, he post his letter of acceptance. बी ने सोचा कि चलो ठीक है मैं कार खरीद लेता हूँ, अच्छी कंडीशन में है कार, या फिर इसने कुछ भी डिसाइड करा और इसने सोचा कि ओके आई विल परचेज दिस कार, एंड देन ऑन 6th September ही पोस्टेड दिस हिज लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस। नाउ सी यहाँ पे आप ध्यान से सुनना, व्हेन दिस पर्सन बी ही पोस्टेड हिज लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस, दैट टाइम द कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस इज कम्प्लीटेड फॉर द प्रपोजर। दिस इज वॉट योर सेक्शन 4 सेज, द मोमेंट द लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस इज पोस्टेड बाई द एक्सेप्टर विच इज बी इन दिस केस, द कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस विल बी कम्प्लीटेड फॉर द प्रपोजर। जैसे उसने लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस को पोस्ट कर दिया, वैसे ही कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस इज कम्प्लीटेड फॉर द प्रपोजर। मतलब यहाँ पे इनडायरेक्टली इसका ये मतलब हो रहा है कि जैसे ही बी ने लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस पोस्ट किया, ए के लिए कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड हो गया, ए ने प्रपोजल तो दे दिया, और जैसे ही इसने लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस पोस्ट किया, नाउ द कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस इज कम्प्लीटेड फॉर द प्रपोजर, प्रपोजर जो कि यहाँ पे ए है। आई होप आपको ये समझ में आया हो। इफ नाउ इफ़ यू रीड द सेकेंड पैराग्राफ फर्स्ट लाइन ऑफ सेक्शन 4, the communication of an acceptance is complete, the communication of an acceptance is complete as against the proposer when it is put in course of transmission to him so as to be out of power of acceptor. Now ye line bahut complicated lagta hai par iska simply yahi matlab hai, when the letter of acceptance is posted, when it is put in course of transmission to him, मतलब to the proposer, when it is put in course of transmission to him, course of transmission मतलब post, जैसे ही उसको proposer को post किया गया, so as to be out of the power of the acceptor, जिसके power से निकल गया, acceptor ने post कर दिया तो acceptor के power से निकल गया, किसको उसने post किया, proposer को उसने post किया, so जैसे ही वो letter of acceptance post करेगा B, the acceptor, the communication of acceptance is completed for the प्रपोजर। आई होप यहाँ तक क्लियर है। नाउ आगे देखते हैं, इसने लेटर को पोस्ट कर दिया एंड ये जो लेटर था ये ए के पास पहुँच गया 9 तारीख को। आप मानो कि 9 सितंबर को इसने 6 को पोस्ट किया अपना एक्सेप्टेंस, एंड इसका एक्सेप्टेंस पहुँचा ए के पास प्रपोजर के पास ऑन 9th September. Now when the letter reaches the proposer on 9th September, now here in this case the communication of acceptance is completed for the acceptor. जैसे ही proposer को letter मिलेगा, जैसे ही proposer के knowledge में आ जाएगा कि B ने अपना acceptance भेज दिया है, उस time पे communication of acceptance is completed for the एक्सेप्टर। मतलब जैसे एक्सेप्टर लेटर पोस्ट करता है, जैसे ही वो पोस्ट करता है द कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस इज कम्प्लीटेड फॉर द प्रपोजर, और जैसे वो लेटर प्रपोजर के पास पहुंच जाता है, प्रपोजर के नॉलेज में आ जाता है, द कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस इज कम्प्लीटेड फॉर द एक्सेप्टर। दिस इज वॉट योर सेकेंड पैराग्राफ ऑफ इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सेज। एक बार रीड कर लेते हैं, द कम्युनिकेशन ऑफ एन एक्सेप्टेंस इज कम्प्लीट एज अगेंस्ट द प्रपोजर, आई टोल्ड यू, व्हेन इट इज पुट इन कोर्स ऑफ ट्रांसमिशन टू हिम सो एज टू बी आउट ऑफ द पावर ऑफ एक्सेप्टर। इसका सीधा यही मतलब है, व्हेन द लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस इज
posted. जैसे letter of acceptance is posted, now it is completed as against the proposer. Second line, as against the acceptor when it comes to the knowledge of the proposer. जैसे A के knowledge में वो आ जाएगा letter, जैसे A उस letter को receive करेगा, the communication of acceptance will be completed for the acceptor. This is what section 4 says. I hope this is clear and I told you that section 4 talks about only contract by post. तो ये जो rule है वो किसके लिए है? अगर आप letter के through, post के through, telegram के through अगर आप contract करते हो तब ये rule apply होगा. Now अगर आप ये चीज़ देखोगे, सेक्शन 4 देखोगे, तो आपको उससे ये चीज़ पता लगता है दैट द कॉन्ट्रैक्ट इज़ कंक्लूडेड एट टू डिफरेंट टाइम्स, दैट द कॉन्ट्रैक्ट इज़ कंक्लूडेड एट डिफरेंट टाइम्स फॉर द प्रपोजर विच इज़ ए एंड फॉर द एक्सेप्टर. ए के लिए कॉन्ट्रैक्ट कब कंक्लूड हुआ? The contract will be concluded as against A when the letter of acceptance is posted. जैसे ही B अपना letter of acceptance post करेगा, A के लिए यहाँ पे contract conclude हो जाएगा. और B के लिए acceptor के लिए contract कब conclude होगा? जैसे ही वो उसका जो acceptance का letter है वो A के पास पहुँचेगा, proposer के पास पहुँचेगा, वैसे उस time पे contract conclude हो जाएगा acceptor के लिए. मतलब Indian Contract Act Section 4 के according contract यहाँ पे दो डिफरेंट टाइम पे पूरा होता है. प्रपोजर के लिए डिफरेंट टाइम पे पूरा होता है, एक्सेप्टर के लिए डिफरेंट टाइम पे पूरा होता है. आई होप इट इज़ वेरी मच क्लियर. एंड जस्ट टू लेट यू नो दैट इन इंग्लिश लॉ द कॉन्ट्रैक्ट इज कंक्लूडेड एट द सेम टाइम फॉर बोथ द पार्टीज. दिस इज द डिफरेंस बिटवीन इंडिया एंड इंग्लिश लॉ. इंग्लिश लॉ में अलग अलग टाइम पे कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड नहीं होता है प्रपोजर और एक्सेप्टर के लिए, एक ही टाइम पे होता है. इंग्लिश लॉ के अकॉर्डिंग जैसे ही लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस को पोस्ट किया जाता है, एज द मोमेंट वेन द लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस इज पोस्टेड द कॉन्ट्रैक्ट इज कंक्लूडेड फॉर बोथ द पार्टीज विच इज योर प्रपोजर एंड acceptor. But in India the contract is concluded at two different times for the parties. For the proposer which is A, the contract is concluded at the moment when the letter of acceptance is posted by B, and for B which is the acceptor, the contract is concluded at the moment when the letter comes to the knowledge of A which is the proposer. I hope this is very much clear. I hope मैंने अभी आपको जो समझाया वो आपको समझ में आ गया होगा. अब हम एक और इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल देखते हैं. नो यहाँ पे कंसिडर करो, टेकिंग दैट एग्जाम्पल ओनली, ए ने 1 सितंबर को लेटर पोस्ट किया बी को कि क्या तुम मेरा कार खरीदोगे 1,00,000 रुपये में, एंड 4 तारीख को बी को उसका लेटर मिल गया. इसने सोचा खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए, एंड इसने सोचा कि ठीक है खरीद लेता हूँ. एंड 6 सितंबर को इसने अपना लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस पोस्ट कर दिया. 6 सितंबर को ही पोस्टेड दी लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस. नाउ व्हाट हैपेंस, दिस लेटर, इसने जो लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस भेजी, दिस लेटर नेवर रीच्ड ए, ये ए को कभी मिला ही नहीं. सो द लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस डिड नॉट रीच ए. अज्यूम करो कि लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस जो बी ने सेंड की थी वो कहीं ट्रांजिट में खो गया या जल गया या फिर कुछ भी हो गया, बट दैट लेटर इज नॉट रिसीव्ड बाय ए. नाउ द क्वेश्चन इज द कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूडेड इन दिस केस, क्या यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बना है या नहीं बना है? ऐसा ही क्वेश्चन आता है आपका एग्ज़ाम में, यहीं से नॉर्मली आपको क्वेश्चन दिया जाता है, पूछा जाता है कि कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड हुआ है या नहीं हुआ है. नाउ इन दिस केस देयर इज़ अ कंक्लूडेड कॉन्ट्रैक्ट, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड हो गया था, कॉन्ट्रैक्ट बन गया था. व्हाई? वेरी सिंपल रीज़न, अकॉर्डिंग टू सेक्शन 4 द कॉन्ट्रैक्ट इज कंक्लूडेड फॉर द प्रपोजर एट द मोमेंट वेन द लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस इज पोस्टेड. जैसे ही आप लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस को पोस्ट करोगे वैसे ही कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है. इंग्लिश लॉ में तो मैंने आपको बताया एज सून एज द लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस इज पोस्टेड द कॉन्ट्रैक्ट इज कंक्लूडेड. सेम फॉर इंडियन लॉ फॉर प्रपोजर, एज सून एज द लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस इज पोस्टेड द कॉन्ट्रैक्ट इज कंक्लूडेड फॉर ए. तो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड हो गया था. ये आपका आता है क्वेश्चन एग्जाम में कि क्या अगर लेटर खो गया तो कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड हुआ था या नहीं हुआ था. इस केस में भी कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड हो जाएगा बिकॉज अकॉर्डिंग टू सेक्शन 4 एज सून एज द लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस इज पोस्टेड द कॉन्ट्रैक्ट इज
concluded. I hope this is clear. And now we will see one of the question which were asked in your CLAT 2019 ke examination mein aaya tha. Okay, one more thing, that this thing is for, it was held in the case of Adam versus Lindsay. वैसे तो कम्युनिकेशन में बहुत सारे केस है, ओके, बट आई एम टेलिंग यू जस्ट वन लैंडमार्क केस विच इज़ एडम वर्सेस लिंडसेल. इसमें ये बोला गया था दैट एज सून एज द लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस इज पोस्टेड द कॉन्ट्रैक्ट इज कंक्लूडेड एंड इट डज नॉट मैटर वेदर द लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस रीचेज द प्रपोजर और नॉट. लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस प्रपोजर को मिला या ना मिला उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता. जैसे ही लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस आपने पोस्ट किया द कॉन्ट्रैक्ट इज कंक्लूडेड हेल्ड इन द केस ऑफ एडम वर्सेज लिंडसेल. नाउ वी विल सी वन ऑफ द क्वेश्चन आस्क इन योर क्लैट पीजी 2019 एग्जामिनेशन. द क्वेश्चन वॉज A applied for allotment of share in B company. A letter of allotment addressed to A was posted in due time, but it never reached A. A ने apply किया था for share in B's company and एक letter of allotment B A को post कर दिया गया था, पर वो जो letter था वो A को कभी मिला ही नहीं. नाउ द क्वेश्चन वॉज द पोस्टिंग ऑफ लेटर ऑफ अलॉटमेंट. जैसे लेटर पोस्ट हुआ तो क्या ऑप्शन ए था कंप्लीट्स द कॉन्ट्रैक्ट डज नॉट कंप्लीट द कॉन्ट्रैक्ट मेक्स द कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल मेक्स द कॉन्ट्रैक्ट वॉइड. दिस वॉज द क्वेश्चन ऑफ क्लैट पीजी 2019 एंड आई होप अभी मैंने आपको जो समझाया उससे आपको आंसर समझ में आ गया होगा कि इसका आंसर होगा ए दैट द पोस्टिंग ऑफ लेटर ऑफ अलॉटमेंट कंप्लीट्स द कॉन्ट्रैक्ट. व्हाई इट कंप्लीट्स द कॉन्ट्रैक्ट बिकॉज अकॉर्डिंग टू द रूल एज सून एज द लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस इज पोस्टेड द कॉन्ट्रैक्ट इज कंक्लूडेड एंड इट डज नॉट मैटर वेदर द लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस reaches the proposer or not. I hope this is also clear to you all, and if you have any doubts you can ask me under the comment section. As already told that we are starting a new batch for LLM entrance exam which is going to happen in 2021. If you want to enroll in that course, you can find all the link, all the details in the description box, and you can also contact me on this number. Thank you, and if you haven't subscribed then please subscribe to my channel and also press the bell icon. Thank you.